हेलो, हाँ मंजिल जी, ऐसे ही लोगों को आप हर जगह पे खड़ा करेंगी। को रिकॉर्डिंग करने के लिए किसने पावर दी? परिवार के साथ कोई रहा था, इसी अंदाज में ना बात। कोई गलत बात नहीं बोली थी बॉस ने, सिर्फ नॉक किया था आपको। नमस्कार, मैं हूं विपनेश माथुर और आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश। मंत्री जी की दबंगई। लखनऊ में यूपी सरकार के एक मंत्री ने कानून की सरेआम धज्जियां उड़ा दी। इतना ही नहीं, मंत्री जी ने पुलिस वालों को नसीहत भी दे डाली। इस मामले में मंत्री जी के रसूख के आगे कानून भी नतमस्तक दिखाई दिया। क्यों कानून तोड़ने के बाद भी उन पर कोई कार्रवाई नहीं हुई? इसको देखने के बाद तो यही लगता है कि यूपी में दो कानून हैं, एक आम आदमी के लिए तो दूसरा यूपी सरकार के मंत्रियों के लिए। हेलो, हाँ मंजिल जी, ऐसे ही लोगों को आप हर जगह पे खड़ा करेंगी। को रिकॉर्डिंग करने के लिए किसने पावर दी? परिवार के साथ कोई रहा था, इसी अंदाज में ना बात। कोई गलत बात नहीं बोली थी बॉस ने, सिर्फ नॉक किया था आपको। यूपी में अलग अलग कानून और कायदे। ऐसे ही लोगों को आप हर जगह पे खड़ा करेंगी। रसूखदारों के लिए नहीं है यूपी में कोई कानून। लोगों को आप हर जगह पे खड़ा करेंगी, जहाँ पे सारे सम्मानित लोग आते हैं। ताकतवर मंत्री बड़ी आसानी से मरोड़ देते हैं कानून के हाथ। आप थे वहाँ? मैं था, बिल्कुल था सामने। कितनी देर में थे? जैसे आपने गाड़ी जो तोड़ी बैरिकेडिंग, तब से हम हैं वहाँ पे। यूपी सरकार के मंत्री पर नहीं लागू होता कोई कानून। के साथ कभी भी परिवार के साथ कोई रहा था, इसी अंदाज में ना बात करें। बहुत नॉर्मल अंदाज बात। यहाँ मंत्री के सामने कमजोर नजर आता है कानून। आप उसको बेइज्जत कर दो, कोई पत्नी के साथ कोई बहन के साथ तो बेइज्जत कर दो। आप ये बेइज्जत क्यों करेंगे? ये तरीका है। यूपी में मंत्री नहीं मानते कोर्ट के आदेश। मंत्री की जेब में है कोर्ट कचहरी के निर्देश। कानून तोड़ने के बाद मंत्री जी देते हैं पुलिस को नसीहत। के साथ कभी भी परिवार के साथ कोई रहा था, इसी अंदाज में ना बात करें। बहुत नॉर्मल अंदाज बात। यहाँ दिन में इतना रहता है, इतना अभी ये मैडम हमको बहुत सम्मानजनक दिन में मैडम हमको पंजाब को बात कीजिए, आप यहाँ गाली वो लगी गाली। आप उसको बेइज्जत कर दो, कोई पत्नी के साथ कोई बहन के साथ तो बेइज्जत कर दो। तो राजधानी लखनऊ के पौष इलाके हजरतगंज में मंत्री जी की दबंगई देखने को मिली। सूबे के धर्मार्थ कार्य मंत्री विजय मिश्रा को एक ईमानदार सब इंस्पेक्टर ने यह बता दिया कि कानून मंत्री के लिए भी वही है जो आम आदमी के लिए है। लेकिन मंत्री जी को उस मंजर पर यकीन नहीं हो रहा था कि कैसे एक अदना सा पुलिस वाला उन्हें कानून का पाठ पढ़ा सकता है। समाजवादी पार्टी का एक अदना सा भी कार्यकर्ता मौजूदा सरकार में खुद को कानून का बाप समझता है, तो फिर सपा के दिग्गज नेता, विधायक और मंत्रियों के दिमाग में कानून को लेकर किस तरह की सोच होगी, ये ना तो शायद बताने की जरूरत है और ना ही समझाने की। राजधानी लखनऊ में बीती रात कुछ ऐसा घटा कि समाजवादियों के चरित्र पर एक बार फिर उंगली उठ गई। इस बार कैमरे में जिस समाजवादी अनुयायी की तस्वीरें कैद हुई हैं, उनका विभाग शांति, संयम और सामाजिक सरोकार का सामंजस्य बिठाने वाला विभाग है। नाम है विजय मिश्र। ये अखिलेश सरकार में धर्मार्थ कार्य विभाग के मंत्री हैं। सभी धर्मों के बीच सामंजस्य बिठाना इनका काम है, लेकिन इनका चरित्र देखकर ऐसा नहीं लगता है कि ये सरकार में मिली जिम्मेदारी को बखूबी निभा पाते होंगे। सूबे में आलम यह है कि समाजवादी सरकार में ऊंचे ओहदेदार
जिस सड़क पर निकलते हैं उस सड़क पर कोई इन्हें ओवरटेक कर दे तो परेशानी, रास्ता ना दे तो परेशानी और गलत तरीके से गाड़ी चलाने पर टोक दे तो परेशानी। मंत्री जी की परेशानी का सबब भी यही है कि इन्हें ड्यूटी निभा रहे पुलिस के जवानों ने नो पार्किंग जोन में गाड़ी खड़ा करने पर टोक दिया। मंत्री जी इस गलतफहमी में थे कि ये मंत्री हैं तो राजधानी में कहीं भी आने जाने में इन्हें वीआईपी पास मिला हुआ है। लेकिन जब पुलिस वालों ने इन्हें टोक कर इनकी गलतफहमी दूर करने की कोशिश की तो साहब ने इसे अपनी तौहीन समझा और फिर क्या हुआ आप खुद देख लीजिए। हेलो, हाँ मंजिल जी, ऐसे ही लोगों को आप फतेहगंज में खड़ा करेंगी जहाँ पे सारे सम्मानित लोग आते हैं। डीजे ने बताया आपको? क्या नाम है आपका? मंत्री जी ने लखनऊ की एसएसपी मंजिल सैनी को फोन घुमाया और समझाया कि आपने हजरतगंज बाजार में जिन पुलिसकर्मियों की ड्यूटी लगाई है उन्हें सम्मानित लोगों से बात करने की तमीज नहीं है। फिर सुनिए। हेलो, हाँ मंजिल जी, ऐसे ही लोगों को आप फतेहगंज में खड़ा करेंगी जहाँ पे सारे सम्मानित लोग आते हैं। डीजे ने बताया आपको? क्या नाम है आपका? अभी मंत्री जी मंजिल सैनी को अपनी सहज वाणी में और उपदेश देने ही वाले थे कि उनकी नजर एक शख्स पर पड़ी जो अपने मोबाइल से इनकी रिकॉर्डिंग कर रहा था। ये शख्स हमारा रिपोर्टर था। मंत्री जी ने उसके हाथ से मोबाइल झपटने की कोशिश की लेकिन नाकाम रहे। फिर उन्होंने काफी देर तक मोबाइल मांगने की कोशिश की लेकिन उनकी दाल नहीं गली। हमारे रिपोर्टर की ढिलाई देखकर वह काफी देर से मंत्री जी का लेक्चर सुन रहे पुलिस वाले भी मुखर हो उठे। और एक ने मंत्री जी को सुना भी दिया। आप मेरा फोन क्यों सुन रहे हैं? अरे यहाँ आइए ना। ठीक है, आप बात करिए ना। आप यहाँ आइए। आप बात करिए, ठीक है। आइए तो। अरे आप बात करिए, आप लड़ाई झगड़ा मत करिए। ठीक है, मैं बात कर रहा हूँ ना आपसे। आपको रिकॉर्डिंग करने के लिए किसने पावर दी है? किसी ने पावर नहीं दी है। तो आप क्यों कर रहे हैं मेरी रिकॉर्डिंग? मैं कोई रिकॉर्डिंग नहीं कर रहा हूँ। मीडिया के लोग, भैया कहाँ के लोग? क्या नाम है आपका? अरे आप बात करिए, हम आपसे कुछ कह थोड़ी रहे हैं। आप बताइए ना। अरे आप बात करिए ना, आपको जिससे कंप्लेन करनी करिए। आप अपना परिचय बताइए प्लीज। हम दे देंगे परिचय थोड़ी देर में। तो बता दीजिए। दे देंगे हम परिचय, आप बात करिए। हैं? आप बात करिए, हम दे देंगे परिचय। नहीं परिचय बताइए। नहीं बताएंगे? अरे आप कप्तान से बात कर रहे हैं, हम भी बात कर लेंगे कप्तान से, ऐसी कोई बात नहीं है। मिलाइए। क्योंकि आपने देखा जो आप आरोप लगा रहे हैं कि लाठी मारी, किसी के हाथ में लाठी नहीं थी। आप थे वहाँ? मैं था, बिल्कुल था सामने। कितनी देर में थे? जैसे आपने गाड़ी जो तोड़ी बैरिकेडिंग, तब से हम हैं वहाँ पे। इसको हम लोग कैसे तरीके से लेकर के आते हैं सारा वाला जाके लोग जाके लेके। यार सुनो, जब आप जैसे लोग सम्मानित लोग इस तरह से काम करेंगे तो आम जनता क्या काम करेगी? साथ में रह। क्या मंत्री जी पुलिस वाले की नसीहत सुनकर चुपचाप चले गए या अभी और तमाशा बाकी था? बताएंगे आपको। बने रहिए इंडिया न्यूज के साथ। तो धर्मार्थ कार्य मंत्री विजय मिश्र पुलिस वालों को ये नसीहत देते रहे कि जब परिवार साथ हो तब पुलिस को तमीज से पेश आना चाहिए। लेकिन मंत्री जी को ये कौन समझाए कि वो भले ही मंत्री हैं लेकिन कानून तो उन पर भी लागू होता है। सूबे के धर्मार्थ कार्य मंत्री विजय मिश्र को जब पुलिस ने उनकी गलती का एहसास कराया तो उन्होंने बड़ी ही चालाकी से बात बदल दी और उल्टे पुलिस को नसीहत देने लगे। सुनिए जरा। परिवार के साथ कभी भी परिवार के साथ कोई रहा करे,
पुलिसी अंदाज में ना बात किया, बहुत नॉर्मल अंदाज। यहाँ दिन भर इतना रहता है, इतना अभी ये मैडम हमको बहुत सम्मानजनक दिन में मैडम हमको 50 रुपये दीजिए, आप यहाँ गाड़ी गाड़ी वो लगी गाड़ी आप उसको बेइज्जत कर दो। कोई पत्नी के साथ है, कोई बहन के साथ है, बेइज्जत कर दो आप। नहीं बेइज्जत क्यों करेंगे? ये तरीका है। हम भी परेशान होते हैं, दिन भर परेशान रहते हैं हम लोग। दिन भर यही इसकी जिंदगी है। देखो परिवार के साथ कौन है और बिना परिवार के साथ कौन है, उसको थोड़ा सा सर कोई गलत बात नहीं बोली थी बॉस ने, सिर्फ मॉक किया था, मॉक किया बहुत गंदे ढंग से। नहीं नहीं बहुत गंदे ढंग से। ये आपका कहना है। बहुत गंदे ढंग से। कोई नहीं, आपकी ईगो हर्ट हो गई खाली, बस और कुछ नहीं है सर। ये सर मंत्री जी ने पुलिस वालों को जो नसीहत दी वो तो बिल्कुल सही थी, लेकिन उन्होंने जो गलती की उसे मानने के लिए वो बिल्कुल तैयार नहीं थे। आखिर जिस शख्स को इस बात की चिंता हो कि पुलिस वाले उसके परिवार के सामने उसका अपमान कर सकते हैं, वो गलत करने से भला क्यों नहीं हिचकता। दरअसल मंत्री जी ने ये सोचा ही नहीं था कि लखनऊ की पुलिस उनसे नजरें मिलाने की ताकत रखती है। इस पूरे मामले में एसएसपी मंजिल सैनी ने क्या कुछ कहा, जरा वो भी सुन लीजिए। अभी हाँ, एक दो दिन पुराना मामला है जिसमें जो मंत्री जी हैं उनकी फैमिली हजरतगंज पर आई थी और उनका ये कहना है कि वो लोग गाड़ी रोककर उतर रहे थे गाड़ी से। उसी समय जो हमारे एक पुलिस के सब इंस्पेक्टर हैं उन्होंने उनके पास आए और उन्होंने उसे अब्यूज़ किया। उन्होंने मुझे फ़ोन किया था, तत्काल मैंने इंस्पेक्टर हजरतगंज को मौके पर भेजा था और बाद में उन्होंने मुझे दोबारा कॉल किया और उन्होंने बोला कि मेरी बात हो गई है। देयर वाज सम कन्फ्यूजन जिसमें जो सब इंस्पेक्टर का ये कहना है कि वो रॉन्ग पार्किंग में खड़ी हुई थी, जबकि उनका कहना है कि गाड़ी जस्ट आके रुकी थी और वो लोग उतर रहे थे। उसी समय सब इंस्पेक्टर ने आके उनका गलत उनके साथ बात की, तो उसमें बाद में दोनों सेटिस्फाइड थे और उन्होंने मुझे फ़ोन करके बताया भी और इंस्पेक्टर हजरतगंज वहाँ पर पहुँचे थे और उन्होंने जो भी कन्फ्यूजन था दोनों के बीच में उसको दूर कराया। फिलहाल उन्होंने कोई लिखित में कंप्लेंट हमें नहीं दी है और ना ही इसमें अभी कोई कार्रवाई। दरअसल पुलिसिया सिस्टम का सबसे बड़ा मजाक यही है कि एक ईमानदार सब इंस्पेक्टर फर्ज की खातिर मंत्री जी को भी टोकने से नहीं हिचकता, लेकिन पुलिस और कानून को सत्ता के तलवे के नीचे समझने वाले विजय मिश्र जैसे नेता कानून को भी तोड़ते हैं और ईमानदार सब इंस्पेक्टर का मनोबल भी। एसएसपी मंजिल सैनी को भी क्या कहें, उनकी छवि ईमानदार अधिकारी की भली ही हो, लेकिन वो आईपीएस अमिताभ ठाकुर तो नहीं हैं। लखनऊ से शिव प्रताप सिंह, इंडिया न्यूज। तो ये बड़ी खबर आप देख रहे हैं कि सरकार के मंत्री ने लखनऊ में अपनी दबंगई दिखाई है। धर्मार्थ कार्य मंत्री हैं विजय मिश्र, जिन्होंने उड़ाई है हाई कोर्ट के आदेशों की धज्जियां। हजरतगंज इलाके में अपनी गाड़ी को पार्क किया। हाईकोर्ट ने हजरतगंज में गाड़ी पार्क करने पर रोक लगा रखी है। पुलिस वालों के मना करने पर भी मंत्री जी ने अपनी दबंगई वहां पर दिखाई। मंत्री जी ने एसएसपी को फोन कर पुलिस वालों की शिकायत की और मंत्री जी ने इंडिया न्यूज के रिपोर्टर पर भी अपना रौब झाड़ा वहां पर। और संवाददाता शिव प्रताप हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं इस पूरे मामले पर बातचीत करने के लिए। शिव प्रताप, बड़ा सवाल कि हजरतगंज में अगर वहां पर नो पार्किंग जोन है, वहां पर गाड़ी खड़ी नहीं हो सकती है, तो अगर वहां पर तैनात जो पुलिसकर्मी हैं उन्होंने मंत्री जी को वहां पर मना किया कि आप यहां पर गाड़ी खड़ी मत कीजिए, तो इसमें क्या गुनाह कर दिया, इसमें क्या गलत बात कर दी? बिल्कुल विपनेश, देखिए जो समाजवादी सरकार के तमाम मंत्री कहें या उनके जो पूरे उत्तर प्रदेश में कार्यकर्ता और तमाम पदाधिकारी हैं, उनकी दबंगई लगातार जब से समाजवादी सरकार आई है 2012 से लगातार देखने को मिल रही। और अब तो हद हो गई कि जब खुद एक वरिष्ठ मंत्री परिषद में शामिल धर्मार्थ कार्य मंत्री विजय मिश्र इस तरीके की हरकत करते हैं, वो भी लखनऊ के सबसे पॉश एरिया हजरतगंज में, जहां पर खुद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने ये कहा है
कि वहां पर कोई भी गाड़ी नहीं पार्क की जाएगी। उसके लिए मल्टी लेवल पार्किंग की व्यवस्था की गई है और इस मल्टी लेवल पार्किंग के में ही सारी गाड़ियां खड़ी की जाएंगी। उसके बावजूद वो अपने रुतबे और अपने रसूख के चलते वहां पर पहुंचते हैं और कानून का उल्लंघन करते हैं। और जब इस कानून के उल्लंघन को करने से वहां मौजूद तमाम पुलिसकर्मी उनको रोकते हैं, जिनकी ड्यूटी लगाई गई है विशेष रूप से सिर्फ इस वजह से कि वहां पर कोई भी जाम ना हो सके, क्योंकि इसके लिए खुद लखनऊ बेंच का आदेश है और इसलिए तमाम पुलिसकर्मियों की वहां पे सिर्फ इसीलिए ड्यूटी लगाई जाती है विपनेश कि वहां पर कोई भी गाड़ी पार्क ना होने पाए। क्योंकि जब लखनऊ बेंच इसमें शामिल है, साफ तौर से उसका आदेश है, कड़ा आदेश है कि इसमें उत्तर प्रदेश सरकार दोषी पाई जाएगी अगर इस तरीके की वहां पर कोई गाड़ी पार्क होती है। इतना हाई लेवल ऑर्डर होने के बावजूद वहां पर खुद विजय मिश्र पहुंचते हैं अपने कुनबे के साथ में और वहां पर गाड़ी पार्क करते हैं, उल्लंघन करते हैं एमवी एक्ट का। और उसके बावजूद जब वहां पुलिसकर्मी उनको समझाते हैं तो उनको धौंस जमाते हैं, अपने रसूख का धौंस जमाते हैं और उनको अपनी पहुंच बताते हैं और सीधे लखनऊ कप्तान को फोन मिलाकर ये कहते हैं कि मंजिल सैनी आपने किस तरीके के पुलिसकर्मियों को यहां पर तैनात किया। इसका साफ मतलब समझा जा सकता है विपनेश कि मंत्री विजय मिश्र किस तरीके से दबी जबान में धमकी दे रहे थे लखनऊ पुलिस को कि वो जो करें वो उन्हें करने दिया जाए और जो भी हो रहा है उसमें पुलिसकर्मी कतई हस्तक्षेप ना करें, क्योंकि वो खुद एक मंत्री हैं और वरिष्ठ मंत्री हैं। लिहाजा कानून वो ये उनके हिसाब से कानून उनके लिए दोहरा मापदंड अपनाए, लखनऊ पुलिस उनके लिए दोहरा मापदंड अपनाए। और विपनेश आपको बता दें यही वजह है कि हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच का ऑर्डर होने के बावजूद अभी तक लखनऊ पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की गई, जबकि लखनऊ कप्तान खुद इस बात का स्वीकार कर रही है कि वहां ठीक है। शिव प्रताप आप हमारे साथ बने रहिए, लौट रहे हैं आपके पास। हमारे साथ ब्यूरो चीफ अरविंद चतुर्वेदी जुड़ गए हैं। अरविंद जी, जो हमने तस्वीर में देखा उसमें साफ तौर पर दिखाई दे रहा है कि सत्ता की हनक मंत्री की तरफ से दिखाई जा रही है। इस हनक के आगे वो नियम कानून की धज्जियां उड़ा दी उन्होंने, सब कुछ भूल गए, हाईकोर्ट की जो गाइडलाइन है उसको भी भुला दिया उन्होंने। दुर्भाग्य की बात है विपनेश कि यहाँ पे जिस तरीके से मंत्री जी ने व्यवहार किया है वो शर्मनाक है। और जिस तरीके से उस सब इंस्पेक्टर ने भी कहा वो अपनी ड्यूटी निभा रहा था और उन्होंने मंत्री जी से बहुत ही विनम्रता से कहा कि मंत्री जी ये वो जगह नहीं है जहां पे आप अपनी गाड़ी खड़ी कर सके, लेकिन मंत्री जी के ईगो को हर्ट कर दिया उस सब इंस्पेक्टर ने और शायद इसीलिए वो उसको ये बताने की उन्होंने जरूरत समझी कि आखिर किस तरीके के लोगों को आपने लगा दिया है। और इसके लिए उन्होंने 1 मिनट की भी देरी नहीं लगाई, उन्होंने तुरंत कप्तान को फोन किया, एसएसपी को फोन किया, एसएसपी ने तुरंत इंस्पेक्टर को फोन किया। लेकिन मंत्री जी ये नहीं समझ सकते थे कि गाड़ी जहां लगाई जाती थी, जहां पे हाईकोर्ट का आदेश है गाड़ी नहीं लगाने की, वहां पे मंत्री जी गाड़ी लगाते हैं और गाड़ी लगाने के बाद आपने देखा कि उनकी जो बात करने का उनका जो लहजा था, जिस तरीके से वो उसको धमकाने की कोशिश कर रहे थे, अपने रुआब को दिखाने की कोशिश कर रहे थे, ये दुनिया देख रही है। ये मंत्री जी को बताने की जरूरत नहीं है कि वो मंत्री हैं, लेकिन महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह है कि जिस तरीके का व्यवहार माननीय मंत्री जी ने किया है वो बेहद शर्मनाक है। और खास तौर पे एक ऐसे व्यक्ति की तरफ से जो धर्मार्थ कार्य मंत्री है और जिसका काम है धर्म को बढ़ावा देना, और जिस तरीके से वो काम कर रहा था वो सब इंस्पेक्टर, वो अपने काम को अपना जो कर्तव्य था उसको निष्ठापूर्वक उसका पालन कर रहा था। लेकिन माननीय मंत्री जी को ये दिखाई नहीं पड़ा और माननीय मंत्री जी ने उसको कोई भी नसीहत देने से वो बाज नहीं आए। तो हमारी एक कोशिश हो विपनेश कि हम मंत्री जी से भी बात करें, ठीक है अरविंद जी, हम लौट रहे हैं आपके पास, आगे भी बातचीत आपसे जारी रहेगी। चलिए बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं। इस पूरे मामले पर एसएसपी मंजिल सैनी का क्या कुछ कहना है, देखिए जरा किस तरीके से उन्होंने इस जब सवाल पूछा गया उन्होंने क्या कुछ कहा। अभी 1-2 दिन पुराना मामला है जिसमें जो मंत्री जी हैं उनकी फैमिली हजरतगंज पर आई थी और उनका ये कहना है कि वो लोग गाड़ी रोककर उतर रहे थे गाड़ी से। उसी समय जो हमारे एक पुलिस के सब इंस्पेक्टर हैं उन्होंने उनके पास आए और उन्होंने उनसे अब्यूज़ किया। उन्होंने मुझे फ़ोन किया था, तत्काल मैंने इंस्पेक्टर हजरतगंज को मौके पर भेजा था और बाद में उन्होंने मुझे दोबारा कॉल किया और उन्होंने बोला कि मेरी बात हो गई है। देयर वाज सम कन्फ्यूजन जिसमें जो सब इंस्पेक्टर का ये कहना है कि वो रॉन्ग पार्किंग में खड़ी हुई थी, जबकि उनका कहना है कि गाड़ी जस्ट आके रुकी थी और वो लोग उतर रहे थे। उसी समय सब इंस्पेक्टर ने आके उनका गलत उनके साथ बात की।
तो उसमें बाद में दोनों सेटिस्फाइड थे और उन्होंने मुझे फ़ोन करके बताया भी, और इंस्पेक्टर हजरतगंज वहाँ पर पहुँचे थे और उन्होंने जो भी कंफ्यूजन था दोनों के बीच में उसको दूर कराया। फिलहाल उन्होंने कोई लिखित में कंप्लेंट हमें नहीं दी है और ना ही इसमें अभी कोई कार्रवाई। तो एसएसपी मंजिल सैनी को आप सुन रहे थे। इस बड़ी खबर पर लगातार हम बने हुए हैं। बड़ी खबर आप देख रहे हैं, सब इंस्पेक्टर से मंत्री की बदसलूकी का ये मामला है। एसएसपी मंजिल सैनी का इंडिया न्यूज पर बयान, इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको दिखा रहे हैं। सब इंस्पेक्टर ने बताया कि गाड़ी नो पार्किंग में खड़ी की गई थी। नो पार्किंग में गाड़ी खड़ी करने पर सब इंस्पेक्टर ने मंत्री को रोका था कि साहब गाड़ी मत खड़ी कीजिए। सैनी ने कहा, मंत्री जी ने फोन पर बताया कि सब इंस्पेक्टर ने अभद्रता की। मंत्री विजय मिश्र ने 2 बार मुझे फोन किया। एसएसपी मंजिल सैनी ने अपना बयान दिया है, मीडिया को बताया है कि किस तरीके से सब इंस्पेक्टर से मंत्री की तरफ से बदसलूकी की गई। और ब्यूरो चीफ अरविंद चतुर्वेदी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। अरविंद जी, हम एसएसपी मंजिल सैनी को भी सुन रहे थे। साफ तौर पर उन्होंने भी अपने बयान में कहा है कि मंत्री की तरफ से सब इंस्पेक्टर से बदसलूकी की गई, जब उसने मना किया कि साहब यहाँ पर गाड़ी मत खड़ा कीजिए। विपनेश, ये कहीं न कहीं इस बात को दिखाता है कि मंत्री जी अपने इस हनक में थे कि वो मंत्री हैं, और शायद यही कारण था कि उन्होंने इस बात को नहीं समझने की कोशिश की कि जो सब इंस्पेक्टर जो उनके सामने एक अदना सा व्यक्ति है, लेकिन उसने अपने कर्तव्य का पालन किया। उसने मंत्री जी की गाड़ी वहां पर खड़ी नहीं होने दी जहां खड़ी न होने के लिए आदेश है, और ये आदेश कप्तान के अलावा ये आदेश हाईकोर्ट की तरफ से है। वो व्यक्ति अपने कर्तव्य का निर्वहन कर रहा था, और उस कर्तव्य के निर्वहन करने में किस तरीके से अवरोधक बन रहे थे माननीय मंत्री जी, ये सब देख रहे हैं। और जिस तरीके से भले ही उन्होंने ऐसी भाषा का इस्तेमाल किया, और आपने देखा होगा जो कन्वर्सेशन है उसमें साफ नजर आ रहा है कि नहीं, आप जरा अपना परिचय बताइए। परिचय बताने की जरूरत नहीं, परिचय तो उसके नेम प्लेट पे लिखा हुआ है। ये बात कहीं न कहीं बताता है कि माननीय मंत्री जी उसको उसकी औकात बताना चाहते थे, और ये बताना चाहते थे कि वो मंत्री हैं, और मंत्री होने के नाते वो कम से कम ये जान ले कि गाड़ी खड़ी करने की अधिकार सिर्फ मंत्री जी को वहां पे है, जहां पे कोर्ट ने परमिशन नहीं दे रखी है। तो ये मंत्री जी को भी समझना होगा कि जहां पे अगर कोर्ट ने परमिशन नहीं दे रखी है तो गाड़ी खड़ी करने का अधिकार ना उनको है और ना हमको है। तो ये बात मंत्री जी को समझना पड़ेगा। और जिस तरीके से फिलहाल ये पूरा मामला सामने आया है, वो हम उसको धन्यवाद देते हैं। जिस व्यक्ति ने ये वीडियो भेजा हमें, उसको हम धन्यवाद देते हैं कि कम से कम एक ऐसे मंत्री की दबंगई सामने आई है जो एक ऐसे व्यक्ति के साथ इस तरह का व्यवहार कर रहा था जो उससे कद में और पद में छोटा था। जी अरविंद जी, जिस तरीके की तस्वीरें सामने निकल कर आई, से साफ जाहिर हो रहा है कि उत्तर प्रदेश में मंत्री शायद ये सोच समझकर बाहर निकलते हैं कि हम तो मंत्री हैं, सत्ता भी है, तो हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, और शायद कानून भी इनके लिए अलग ही है इनकी समझ के मुताबिक। निश्चित रूप से विपनेश, इस पूरी बातों से तो यही लगता है कि माननीय मंत्री जी को कानून की जानकारी है, लेकिन उसको वो समझना नहीं चाहते हैं। और यहाँ पे दूसरी बात मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि वो व्यक्ति बहुत ही कद में मंत्री जी से छोटा है, लेकिन उसने अपने कर्तव्य का पालन किया है। और मैं समझता हूँ कि ऐसे लोगों को साधुवाद और धन्यवाद देना चाहिए जो कम से कम इस बात को कह रहा है कि आप जो काम करिए वो नियम कानून से काम करिए, और नियम के तहत अपनी चीजों को ठीक रखेंगे तो शायद बेहतर होगा। विपनेश जी, अरविंद जी लौट रहे हैं आपके पास। तो आपने देखा कि किस तरीके से सत्ता की जो हनक है मंत्री जी ने दिखाई है, मात्र इतनी सी बात पर कि वो नो पार्किंग जोन था, वहां पर गाड़ी खड़ी करने से मना कर दिया। इस पर मंत्री जी भड़क गए। और संवाददाता शिव प्रताप लगातार हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। शिव प्रताप, साफ तौर पर हमने एसएसपी का भी बयान सुना, मंजिल सैनी ने इंडिया न्यूज से कहा कि सब इंस्पेक्टर पर रोब झाड़ते हुए नजर आए, सब इंस्पेक्टर से बदसलूकी की गई मंत्री की तरफ से। बिल्कुल विपनेश, देखिए सबसे बड़ी और अहम बात यह है कि खुद मंजिल सैनी ने इस बात को स्वीकार किया है कि लखनऊ पुलिस के साथ में मंत्री विजय मिश्र ने गाली गलौज की है, उनके साथ अभद्रता की है। तो क्या ड्यूटी पर तैनात पुलिसकर्मी के साथ में अगर विजय मिश्र मंत्री हैं जो कि वो अगर अभद्रता करते हैं, वो अगर गाली गलौज करते हैं और मोटर व्हीकल एक्ट का उल्लंघन करते हैं, तो आखिरकार वजह क्या है कि अब तक लखनऊ। ठीक है शिव प्रताप, हम लौट रहे हैं आपके पास। बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं। आपको बता दें कि मंत्री जी से लगातार इंडिया न्यूज संपर्क साधने की कोशिश कर रहा है मंत्री विजय मिश्र और इंस्पेक्टर की नोकझोंक का मामला। मंत्री विजय मिश्र ने पूरे मामले में कुछ भी कहने से साफ इनकार कर दिया है। अगर मंत्री जी ने गलती
नहीं की तो फिर बात करने से क्यों मंत्री कतरा रहे हैं? बड़ा सवाल। मंत्री विजय मिश्र पूरे मामले में बात करने से बच रहे हैं, कतरा रहे हैं। मंत्री जी ने इंडिया न्यूज से कहा कि ऐसा कुछ भी वहां पर नहीं हुआ है। अब फोन उठाने से कतरा रहे हैं मंत्री विजय मिश्र। ये बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिर अगर कुछ नहीं किया तो फिर फोन पर आने से क्यों बच रहे हैं, बात करने से आखिर क्यों बच रहे हैं? और ब्यूरो चीफ अरविंद चतुर्वेदी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। अरविंद जी, मंत्री जी से हमने बातचीत की, उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, लेकिन फोन पर आने से बच रहे हैं। किस तरीके से इसको अब देखा जाए? विपनेश, इससे ये पता चलता है कि मंत्री जी जो है वो इंडिया न्यूज के सवालों का जवाब नहीं देना चाहते हैं। और मैं आपको ये बता दूं विपनेश कि जिस तरीके से एसएसपी मंजिल सैनी भी इस बात को स्वीकार कर रही हैं, मंत्री जी ने उस सब इंस्पेक्टर के साथ गाली गलौज की, उन्होंने मोटर व्हीकल एक्ट का उल्लंघन किया है। बड़ा सवाल ये उठता है कि आखिर कप्तान ने अभी तक इस पूरे मामले को लेकर मामला दर्ज क्यों नहीं किया? तो क्या वो स्वतः संज्ञान नहीं ले सकती थी? क्या एक आम आदमी, एक आम नागरिक होगा तभी संज्ञान लिया जाएगा? एक मंत्री अगर कोई जुल्म करता है। अरविंद जी, ये एसएसपी की तरफ से ये कहा गया कि दोनों तरफ से कोई शिकायत नहीं दी गई, इसलिए मामला दर्ज नहीं हुआ, ये उनका अपना तर्क है। मैं विपनेश यही तो बताना चाहता हूं कि एक अगर आम आदमी होता तो अब तक शायद मामला दर्ज कर लिया गया होता और वो बेचारा अब तक कोर्ट के चक्कर लगा रहा होता। बड़ा प्रश्न उठता है कि माननीय मंत्री जी का मामला है, इसीलिए शायद एसएसपी मंजिल सैनी ने भी संज्ञान लेने की कोशिश नहीं की और किसी ने शिकायत देने की भी कोशिश नहीं की, क्योंकि आखिर इस हनक के आगे, इस हनक के सामने कौन आए? जी बिल्कुल ठीक है। अरविंद जी लौट रहे हैं आपके पास। हमारे साथ बीजेपी के वरिष्ठ नेता लक्ष्मीकांत वाजपेयी जी जुड़ गए इस पूरे मामले पर बातचीत करने के लिए। वाजपेयी जी, ये हजरतगंज का पूरा मामला है, वहां पर नो पार्किंग जोन है और मंत्री साहब आते हैं, गाड़ी पार्क कर देते हैं, पुलिसकर्मी की तरफ से मना किया जाता है कि सर यहाँ पर गाड़ी नहीं खड़ी हो सकती, लेकिन इस बात से ही मंत्री साहब भड़क जाते हैं। क्या कहना है सर आपका इस पर? मौके पे मौजूद खाकी वर्दी वाला अगर सिपाही भी है तो वो उत्तर प्रदेश सरकार का प्रतिनिधि है जी। और उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री यदि अपने मातहत से इस प्रकार सार्वजनिक तौर पर भिड़ेंगे तो फिर पुलिस की हनक धमक और इकबाल कहां से खड़ी होगी और अपराधी का ही मनोबल फिर ऊंचा उठेगा जी। शायद वो अपना कर्तव्य भूल गए, लेकिन मैं ध्यान दिलाना चाहता हूं एसएसपी मंजिल सैनी जी को जी, इतना न दबे और अगर सख्त कार्रवाई नहीं करें तो नहीं करेंगी तो अच्छा नहीं होगा। और जहां तक इसका सवाल है, मेरे साथ खुद ठगी हुई है, 1.5 महीना हो गया, मंजिल सैनी जी अभी तक उसमें लखनऊ में कुछ कर नहीं सकी हैं जी। तो ये इनका तो तरीका ही है। अभी भी मेरा कहना, मेरे केस में भी कार्रवाई करें और इस केस में भी कार्रवाई करें, चाहे मंत्री हो चाहे संतरी हो। सिपाही की इज्जत अगर वो नहीं बचाएंगे तो फिर सिपाही उनकी इज्जत कहां से बचाएगा? जी ठीक है। लक्ष्मीकांत जी, अगला सवाल आपसे हमारे ब्यूरो चीफ अरविंद चतुर्वेदी करेंगे। अरविंद जी, लक्ष्मीकांत जी, जिस तरीके से मंत्री जी ये धमकाने की कोशिश कर रहे हैं उस सब इंस्पेक्टर को, उसको कर्तव्य बोध बताने की कोशिश कर रहे हैं, क्या आपको लगता नहीं कि पहले मंत्री जी को खुद कर्तव्यों का ज्ञान होना चाहिए? मंत्री जी को अपने अधिकार क्षेत्र का ध्यान होना चाहिए, उसका अतिक्रमण नहीं करना चाहिए, ये मेरा मत है। लेकिन एसएसपी मंजिल सैनी को भी अपने अधिकार का क्षेत्र का ध्यान होना चाहिए और उनके सिपाही के साथ कोई बदसलूकी कर रहा है, अगर ये कोई का बात आम आदमी कर देता तो उसके अब तक उसके खिड़की दरवाजे खोद कर डंडा ठोक करके उसके साले को बंद कर दिया होता है इन्होंने। लक्ष्मीकांत जी, लेकिन अपनी गद्दी न हिल जाए इसलिए मंत्री जी के दबाव में है। लक्ष्मीकांत जी, ये मंजिल सिपाही की इज्जत यदि कप्तान साहब नहीं बचा पाएंगे तो कप्तान साहब की इज्जत कभी सिपाही बचा नहीं सकेगा और फिर खराब कानून व्यवस्था ही सामने आएगी। लक्ष्मीकांत जी, मंजिल सैनी जी कह रही है कि किसी ने शिकायत नहीं दिया और उन्होंने संज्ञान लेने की जरूरत नहीं समझी। हेलो जी लक्ष्मीकांत जी, मैं कह रहा हूँ कि आवाज धीमी आ रही है। नहीं, मंजिल सैनी जी कह रही है कि हमें किसी की तरफ से लिखित शिकायत नहीं मिली है, इसीलिए हमने कार्रवाई नहीं की है। और वो सिपाही की हिम्मत है जब सिपाही के खिलाफ, सिपाही की तरफ से मंत्री के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए एसएसपी मंजिल सैनी बहाना ढूंढ रही है, तो सिपाही की क्या औकात है कि ऐसे उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री के खिलाफ लिखकर अपने कप्तान को दे देगा? सो मोटो संज्ञान लेने का जो नियम है उसमें क्या करना कहेंगी मंजिल सैनी जी? बीट की सूचना के आधार पर कार्रवाई होती है, उस पर क्या कहेंगी मंजिल सैनी जी? ये आम जनता को बेवकूफ बनाए, मीडिया के सामने सारे देश देख रहा है, ऐसे चैनल पर इस प्रकार की हल्की बातें ना करें।
ठीक है, इस पूरे मामले पर तमाम तरह की प्रतिक्रियाएं सामने निकल कर आ रही है। लक्ष्मीकांत जी, जी अरविंद जी, लक्ष्मीकांत जी से पूछिए कि इनकी पार्टी की तरफ से कम नहीं ये होना चाहिए कि ऐसे व्यक्ति के खिलाफ कार्रवाई की जाए जो कानून को मैं तो खुद बात करूंगा, लेकिन मैंने तो उदाहरण दिया। मेरे साथ 23,000 रुपए की ठगी एक ने की, मैं प्रमाण के मेरठ की पुलिस ने सब टेलीफोन नंबर वगैरह निकाल के दे दिया और कप्तान एसएसपी मंजिल सैनी को दिया। 1.5 महीना हो गया, अभी तक कुछ कर नहीं पाई है ये। बड़े दुर्भाग्य की बात है ये, अगर आप लक्ष्मीकांत जी ऐसी बात कर रहे हैं। यदि मेरे साथ व्यवहार इनका ये है समझना चाहिए, तो फिर ये क्या करेंगे? क्या वही तो मैं जानना चाहता हूं कि क्या करेंगी। चलिए, वक्त की कमी है, वक्त की कमी है। अरविंद जी, बहुत बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ जुड़े। लक्ष्मीकांत वाजपेयी जी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरे मामले पर आप जुड़े। और श्री प्रताप, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो आपने देखा कि किस तरीके से सपा सरकार के मंत्री सत्ता की हनक के आगे कुछ भी उनको दिखाई नहीं दे रहा है। हाई कोर्ट के आदेश की धज्जियां भी वो उड़ाते नजर आए हैं हजरतगंज में। फिलहाल हमारी खास पेशकश में इतना ही। आप देखते रहिए इंडिया न्यूज उत्तर प्रदेश उत्तराखंड। हाँ मंजिल जी, ऐसे ही लोगों को आप हजरतगंज में खड़ा करेंगी तो रिकॉर्डिंग करने के लिए किसने पावर दी? परिवार के साथ कोई रहा था, उसी अंदाज में ना बात कोई गलत बात नहीं बोली थी बॉस ने, सिर्फ मॉक किया था।